Okay, so this is example 12.9, page 215 of your NCERT. We have two parallel combinations connected in series. Okay, 10 and 40 are in parallel, 30, 20, 60 ohm are in parallel, और आपस में ये दोनों combinations एक ही line में लगे हुए हैं series में with an ammeter and a battery of 12 volt. And you have been asked to calculate the total resistance and total current. तो हम इन दोनों combinations को पहले अलग अलग सॉल्व करेंगे. दिस इज वन पैरेलल कॉम्बिनेशन, आई हैव रिटन इट एज आरपी वन, एंड दिस इज द सेकंड पैरेलल कॉम्बिनेशन रिटन एज आरपी टू. तो यू हैव टू सॉल्व दिस यूजिंग द फॉर्मूला ऑफ इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इन पैरेलल. सो 10 एंड 40 इन पैरेलल, पुटिंग इन द फॉर्मूला. ओके, सो पुटिंग द वैल्यूज इन दिस फॉर्मूला, टेकिंग द एलसीएम 40, 1 बाय आरपी 1 वाज 5 बाय 40, एंड आरपी 1 विल बी द रेसिप्रोकल 40 बाय 5, व्हिच इज कमिंग आउट टू बी 8 ohms. Okay, now the second parallel combination, which was 30, 20 and 60 in parallel, again putting the values in the formula for equivalent resistance in parallel. Okay, the circuit is now simplified as this. We have solved for RP1 as 8 ohm. We have solved for RP2 as 10 ohms using the formula for resistances in parallel. And now you can clearly see ये दोनों parallel combinations को जब हमने solve किया 8 और 10 आए हैं, ये दोनों series में हैं with the 12 volt battery. Okay, so the total resistance in this circuit now becomes 8 plus 10. How much is that? 18 ohms. Okay, and resistance is 18, voltage is 12. तो current कितना होगा जो आपको calculate करना है? Total resistance तो हमने calculate कर दी. एक part of the question is done. Current निकालना है. For current we will be using the Ohm's law. I is equal to V by R. V is 12. Resistance is 18. So how much is that? If we simplify 12 by 18, what do we get? 6 2s are 6 3s are 2 by 3, which is 0.66 ampere. Okay, आप उसको round off करके 0.67 भी लिख दोगे, तो it won't be wrong. Next question is giving you the circuit description but not the circuit diagram. So three resistors of 5 ohm, 10 ohm and 25 ohm are connected in parallel. आपको question ये लिखना पड़ेगा because the question is not having the circuit diagram. Description से आपको diagram बनाना है. So three resistors of 5 ohm, 10 ohm and 25 ohm are connected in parallel to a 12 volt battery, or make it 10. Your calculation would be simpler, I guess. So connected to a 10 volt battery, calculate the current through each resistor, total current and total resistance. Okay, calculate total R, total R, total I and I through each resistor. तो आप इसमें वही दो steps follow कर सकते हो. या तो आप total resistance से total current निकालो, या फिर आप I through each resistor जो निकालते हो V by R करके, उससे add करके total current निकालो. That is up to you. So the first step in this question would be that you draw the circuit diagram. You understand what exactly is the circuit looking like. So 5, 10 and 25 are in parallel to a 10 volt battery. So 5, 10 and 25, all three in parallel with a battery of 10 volt. This is 10 volt. So 5 ohm, 10 ohm and 25 ohm in parallel with a 10 volt battery. Okay, calculate. All of you to calculate.
हाँ जी, सो मेनी हैंड्स बीइंग रेज्ड, आई गेस आई वाज ऑन म्यूट, सो दैट इज द रीजन व्हाई द हैंड्स आर रेज्ड, और देयर इज सम डाउट, प्लीज लोअर योर हैंड इफ इट वाज ओनली बिकॉज़ आई वाज म्यूटेड. आई होप द कैलकुलेशन इज क्लियर, अदरवाइज बेशक आई वाज नॉट ऑडिबल टू यू, बट आपको समझ तो आ रहा था ना मैं क्या कर रही हूँ. ठीक है, हमने पहले सर्किट डायग्राम बनाया, 1/5 प्लस 1/10 प्लस 1/25 को सॉल्व किया, एंड दिस इज वॉट वी आर गेटिंग, स्टिल हैंड्स आर रेज्ड, इज इट सम डाउट? Okay, class, only 1 minute is left. Let me quickly wrap up with this question and then we'll take up if at all there is any doubt. 29 participants are there. Now what has happened? Hana, please let me know what is wrong. Why only 28 students are there? Who is missing? Please let me know. Okay, so RP itna aa gaya. Total current nikalne ke liye aap I is equal to V by R karenge. V is 10. आर की जगह ये डेसिमल वैल्यू डालने से कैलकुलेशन ना गड़बड़ हो जाती है, कई बार मुश्किल हो जाती है, तो आप फ्रैक्शन वैल्यू डाल दो, थोड़ा सा सिंप्लीफाई हो जाएगा क्वेश्चन. 10/50 × 17, तो दिस जीरो गोज अवे, 17/5 रह जाएगा बस. ओके, हाउ मच इज 17/5? थ्री पॉइंट फोर एम्पियर. ओके, और करंट थ्रू ईच रेजिस्टर आप निकाल सकते हैं, V by R करके. सो आई थ्रू 5 ohm कैसे आएगा? V by R. V कितना? 10 आ रहा है सबके क्रॉस, सो 10/5 दैट इज 1 ampere. सिमिलरली थ्रू, सॉरी, 10/5 इज 2 ampere. सिमिलरली करंट थ्रू 10 ohm कितना हो जाएगा? V by R कितना हो जाएगा? 10/10 दैट इज 1 ampere. एंड करंट थ्रू 25 कितना हो जाएगा? 10/25. ओके, आई थ्रू 25 ohm विल बी 10/25. ओके, दैट वुड बी 0.4 ampere. सो टोटल करंट कितना आ रहा था? 0.4, 1 + 2, 3.4 आ रहा है, जो कि हमारा टोटल करंट भी आया था. ओके, सो आवर कैलकुलेशन इज करेक्ट. श्रेष्ठ, यू हैव रेज्ड योर हैंड, व्हाट इज द डाउट? मैम, वो जो आपने इलेक्ट्रिसिटी की सेकंड वर्कशीट दिया, तो उसका ड्यू डेट क्या है उसमें? क्योंकि ड्यू डेट आज का लिखा हुआ था, बस आज का ही मिसिंग हो. हाँ, ओके, तो आज ही दे देना डे एंड तक. शाबाश, गुड बॉय. ठीक है, ओके मैम. इतना देखो डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं है वो, कोई बहुत ज्यादा ऐसे टाइप क्वेश्चन नहीं है वो, 1-1 markers हैं, स्ट्रेट फॉरवर्ड, मैंने सोच समझ के ही दिया, तो घबराओ मत उसको देख के कि पता नहीं कितने क्वेश्चन है, आप उनको अटेम्प्ट करने लगोगे तो कुछ भी नहीं है. ठीक है, ओके. हना, कैन यू टेल मी हु इज मिसिंग इन दिस मीटिंग, और डू आई नीड टू टेक अ क्विक अटेंडेंस? शुड आई टेक अ क्विक अटेंडेंस? तुम एक बार देख लेना कौन नहीं है मीटिंग में. श्रेष्ठ हैज रेज्ड हैंड, बोलो. मैम, यश नहीं है. यश तो वैसे भी मैंने एब्सेंट ही लगाया उसका, जाए. और कौन नहीं है? थैंक यू फॉर इन्फॉर्मिंग. चलो मैं एक मिनट फटाफट नाम बोल रही हूँ, हना देख लेना. आकृति, आयुषी, अनन्या, रेज योर हैंड. हना, जस्ट कीप अ चेक. ओके, आकृति, आयुषी, अनन्या, ये तीनों दिख रहे हैं मुझे. आर्यन देवराज, धैर्य. आर्यन देवराज, धैर्य. धैर्य था, कहाँ गया? है, दिख तो रहा है, हाथ नहीं उठा रहा, पता नहीं. दिव्यांशी, गुंजिता, हना है. दिव्यांशी, गुंजिता, हना, ठीक है. हर्षित, दोनों. काव्या एब्सेंट है. हर्षित, दोनों है. प्रकाश, निकल लिया, नहीं है. खुशबू, कुमकुम एब्सेंट है. लक्ष्य, खुशबू, लक्ष्य, लक्ष्य है. मधुर, महत्व, नव्या, पूजा. मधुर, महत्व, नव्या, पूजा, हिमांशु, यू आर देयर, आई हैव सीन. ठीक है, पुलोमा एब्सेंट है. राघव, रिदम, रिया. राघव, रिदम, रिया, रिया, रिया है. समृद्धि, शिवालिका, शिवम. समृद्धि है, शिवालिका है, शिवम, शिवम भी है. गिया कौन है फिर? सिद्धांत, श्रेष्ठ, तान्या. सिद्धांत, श्रेष्ठ भी है, तान्या, तान्या, तान्या भी है. विनीत, यश, विनीत,
नीत भी है, यश नहीं है, ठीक है फिर तो सभी हैं, वेरी गुड, व्हाट अ वंडरफुल क्लास, तभी तो मेरे रोज पीरियड लगते हैं यहाँ पे, वेरी गुड, एक्सीलेंट क्लास, ओके सो क्लास वील कंटिन्यू फ्रॉम हेयर इन द नेक्स्ट क्लास, हैव अ गुड डे ऑल.